क्या आप बिल्लियों के बारे में 5 तथ्य जानते हैं? 1. साफ सुथरे जानवर। बिल्लियां अपनी जीभ से अपने बालों को चाटकर खुद को साफ रखती हैं। 2. लचीला शरीर। बिल्लियों की रीढ़ बहुत लचीली होती है, जिससे वे संकरी जगहों से आसानी से निकल जाती हैं। 3. अनूठी नाक। हर बिल्ली की नाक की छाप अनोखी होती है, जैसे इंसानों के फिंगरप्रिंट। 4. संचार। बिल्लियां ज्यादातर इंसानों से बात करने के लिए म्याऊं करती हैं, न कि दूसरी बिल्लियों से। 5. मूंछें।